यस गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन. बेटा एज वी हैव लर्न द प्रॉपर्टीज फॉर द होल नंबर्स फॉर द एडिशन, सेम वे वी आर गोइंग टू लर्न टूडे द प्रॉपर्टीज ऑफ द होल नंबर्स फॉर मल्टीप्लीकेशन. यू नो दैट द होल नंबर्स आर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड सो ऑन, है ना. स्मॉलेस्ट होल नंबर इज 0 and greatest we cannot say. Closure property that if a and b are two whole numbers, then a into b means their multiplication will also be a whole number. For example, how closure property, suppose 2 into 1, 2 1 ja 2, so it will also belong to the whole number. ये भी कहाँ होगा, अगर 3, 2 ja 6 करेंगे तो 6 आपके whole numbers में आ रहा है, ठीक है. Second property is commutative property. Commutative property says that if a and b are two whole numbers, then a into b will be equal to b into a. अगर हम उनका order change भी कर दें तो उनका multiplication क्या होगा, same रहेगा. चाहे 3, 2 ja 6 कह लो या 2, 3 ja 6 कह लो, वो दोनों तरफ से बराबर ही आएगा. Third property is associative property and it says a into b into c is equal to a into b into c. As it was in the addition, same way it will be in the मल्टीप्लीकेशन ऑल्सो. एंड मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी, जैसे हमारी एडिटिव आइडेंटिटी वॉज 0, इन द सेम वे हियर मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी वॉज ए विल बी ए इंटू 1. मीन्स इफ यू विल मल्टीप्लाई एनी होल नंबर बाई 1, देन इट विल कम द होल नंबर इट्स सेल्फ. ओके, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी और मल्टीप्लीकेशन विल बी, टू प्रॉपर्टीज विल बी देयर ओवर एडिशन. ए इंटू बी प्लस सी, देन हाउ यू विल राइट ए इंटू बी a plus a into c. This you have learned in class 4th and 5th also. And then distributive property over subtraction will be a into b minus c will be a into b minus a into c. Now we are going to do the exercise 2.3 from your textbook. Use the properties of multiplication to fill in the blank. Beta, if we will multiply any number, here 0 is coming answer. It means by which it should be multiplied, 0, na? 123 into dash is equal to 1, okay, 123 into dash is equal to 1, how it may come, it will be beta into 1 is equal to 123, it will be, okay. Now see that 450 into 120 is equal to 120 is written here. Which number is missing? 450. So here it will come 450. Which property is this? Commutative property. Just now we have learned the commutative property for multiplication. 12 into 0. Just now we have learned what will come? 0. Okay. So 12 into 4 into 15. Now see that 12 and 15 are there. So which number is missing? 4. So here it will come. Okay, so in this way you have to check the properties. 10 into 15 plus 45, what it will be? 10 into 15 plus 10 into 45. Distributive property over addition. Now see that 1456 into 1532 is equal to 1532 is written. Which number is missing? 1456. So here it will come 1456. So this is also commutative property. This number into what is equal to 119, same thing. So by which number it should be multiplied? 1. If you will multiply any number by 1, then it will come number itself. Then next thing, 412 into 214 plus 412 into 289 is equal to, see that, which is common, 412. So what it will come? Outer 412. Distributive property it is. Rest 214 and 289 will come inside the bracket. Okay. Now see that beta. Last one. Into 87 into 45 is equal to 34. Which one is missing? So here it will come 34. Associative property. Find the following product using the distributive property. Now see that how we will do these kind of problems. See that now. See that beta. 560 into 105. Distributive property you have to use. 105 को आप कैसे लिखेंगे? 560. जब भी number
हंड्रेड से प्लस में होगा तो आप उसको लिखेंगे इनटू हंड्रेड और प्लस फाइव, और अगर हंड्रेड से छोटा है सपोज 98 इज देयर सो आप उसको कैसे लिखेंगे, हंड्रेड माइनस टू। अगर 96 होगा तो आप क्या लिखेंगे, हंड्रेड माइनस फोर। इन दिस वे यू विल राइट। आपको हमेशा 100 की फॉर्म में ही लिखना है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में। ओके अब देखो कैसे करेंगे। जस्ट नाउ आई टॉट यू प्रॉपर्टी ए इंटू बी प्लस सी इज इक्वल टू क्या होता है, ए इंटू बी और प्लस ए इंटू सी। आपका ये वाला भी बिल्कुल इसी तरीके से दिखाई दे रहा है ना, सेम वे इट इज़ लुकिंग। सो हाउ यू विल डू, ए सपोज ये ए है आपका, ये बी है और ये सी है, तो अब ए इंटू बी, ए की वैल्यू कितनी है 560 इंटू बी कितना आपका 100 प्लस ए कितना है 560 और इंटू सी कितना आपका 5 है। ठीक है अब देखिए, अब आप 560 को 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये कितना आ जाएगा 560 और उसके सामने 2 मोर 0 और प्लस 500 560 30 कैरी 3 55 25 और 328। अब नाउ इन रफ कॉलम यू कैन ऐड देम 56 1 2 3। मेक रफ कॉलम हियर ऑलवेज ओके ऑन द राइट हैंड साइड विद द हेल्प ऑफ द स्केल मेक रफ कॉलम। आई डोंट हैव सो आई एम मेकिंग इट बाय सो यू विल नॉट डू ड्रॉ द कॉलम बाय पेंसिल ओनली ओके एंड 2800। नाउ ऐड इट 0 0 8 6 + 2 8 5 8 8 00 5 8 8 00 एंड दिस विल बी योर आंसर। सो इन दिस वे यू विल डू द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ओके वन मोर क्वेश्चन इज दैट बी पार्ट सी दैट 415 इंटू 96। सो हाउ यू विल डू दिस क्वेश्चन, हियर 96 इज रिटर्न व्हाट आई एक्सप्लेन यू जस्ट नाउ, 100 माइनस 4 यू विल राइट, तो 415 इंटू 96 कैन बी रिटर्न 100 माइनस 4। सो दिस टाइम विच प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर सब्ट्रैक्शन यू विल यूज। यहाँ पर एडिशन था 100 प्लस 5, 100 में 5 का एडिशन हो रहा था, यहाँ सब्ट्रैक्शन हो रहा है, तो यू विल यूज ए इंटू बी माइनस सी इज इक्वल टू व्हाट इट विल बी प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टी ए इंटू बी और माइनस ए इंटू सी। ए की जगह पर आपका कितना है 415 है ब्रैकेट से बाहर, तो यहाँ पे आएगा 415 इंटू बी की जगह पे कितना है बेटा 100 है, तो यहाँ पर 100 लिख लेंगे माइनस ए की जगह पे अगेन 415 है, ए को ये रिप्लेस कर रहा है ना, तो ये 415 इंटू सी की जगह पे कितना है 4। बस हो गया आपका क्वेश्चन। सो इट विल बी 415 00 और माइनस 45 20 कैरी 2 41 4 और प्लस 26 और 44 16। अब कर लो 415 00 और माइनस 1 6 6 0 0 माइनस 0 हेयर 10 माइनस 6 4 हेयर 4 विल रिमेन सो इट विल बी 14 माइनस 6 8 हेयर नथिंग 0 विल रिमेन सो 10 माइनस 1 9 सो इट विल हाउ मच 3 9 8 4 0 एंड दिस विल बी योर आंसर। सो वन क्वेश्चन फ्रॉम ईच पैटर्न आई हैव एक्सप्लेन्ड यू, इफ द नंबर विल बी मोर देन 100 सो यू विल राइट इन द फॉर्म ऑफ 100 प्लस समथिंग एंड इफ इट इज़ लेस देन 100 देन यू विल राइट 100 माइनस समथिंग एंड हेयर यू विल अप्लाई द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर एडिशन इन केस ऑफ प्लस और इन केस ऑफ सब्ट्रैक्शन यू विल अप्लाई द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी फॉर सब्ट्रैक्शन एंड रेस्ट ऑफ द प्रोसीजर विल रिमेन सेम। ओके अब यहाँ देखो 378 और 1005 है, तो आप इसको क्या लिखेंगे 1000 और प्लस 5। यहाँ देखो 566 इंटू 998 है, तो आप इसको क्या लिखेंगे 566 998। इसको आप क्या लिखेंगे कितने में से, आपको क्या बताया था 100 या 1000 जो भी रहेगा, तो ये 1000 के करीब है, तो आप इसको क्या करें 1000 माइनस 2 लिखेंगे और फिर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर सब्ट्रैक्शन यू विल अप्लाई। यहाँ पर 197 है, 197 को मतलब आप क्या लिखेंगे 200 के नियरेस्ट है, तो 200 माइनस 3 लिख लेंगे इसको और फिर ये वाली प्रॉपर्टी इसके साथ में अप्लाई करेंगे जैसे मैंने करी थी। ठीक है सो यू विल डू द
रेस्ट ऑफ द पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन बिकॉज आई हैव एक्सप्लेन. अब आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड में प्रॉपर्टी बतानी है. ओके, यू हैव टू टेल द प्रॉपर्टी एंड जस्ट नाउ वी हैव लर्न द प्रॉपर्टीज. ओके, अभी अभी हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी है ना, तो अब हमको बतानी है कि क्वेश्चन नंबर थर्ड में कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है. ठीक है, 571 × 578 × 1 = 578. तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है आपकी? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है. कौन सी है ये? मल्टीप्लिकेटिव. फर्स्ट ऑफ ऑल यू जस्ट लर्न द प्रॉपर्टीज, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी. ओके, देन 45 × 90 - 5 ये कौन सी प्रॉपर्टी है आपकी? देखो यहाँ पर सब्ट्रैक्शन हो रहा है, बाहर मल्टीप्लिकेशन है, तो यह है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी फॉर सब्ट्रैक्शन. किसके लिए है ये? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी फॉर सब्ट्रैक्शन. ये कौन सी है? 0 × 789. किस जीरो को आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, इट विल कम 0. तो व्हाट इट इज़ दिस? इट इज मल्टीप्लिकेशन ऑफ 0. मल्टीप्लिकेशन ऑफ 0. 0 से जब मल्टीप्लाई होता है तो क्या आता है, वो दिया हुआ. फिर 57 × 45 = 45 × 57. अगर उनके प्लेस अगर हम चेंज कर देते हैं, विच इज़ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. कौन सी है? कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. ओके, देन 56 × 12 × 14 = अब ऑर्डर चेंज हो गया, 56 बाहर आ गया, 12 × 14 इज इनसाइड द ब्रैकेट. तो व्हाट इज दिस? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर मल्टीप्लिकेशन. एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर मल्टीप्लिकेशन. ठीक है, इन दिस वे इट हैज़ कंप्लीटेड टिल क्वेश्चन नंबर थर्ड. ओके, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर फोर. फाइंड द वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग यूजिंग एनी वन ऑफ द प्रॉपर्टीज. ओके, नाउ सी दैट. नाउ सी दैट बेटा, यू हैव लर्न द प्रॉपर्टी ना, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर एडिशन. अब यहाँ देखो आप, 23 इज एवरीवेयर, सो यू कैन टेक आउट 23 आउट ऑफ द ब्रैकेट. सो फर्स्ट यहाँ क्या बचेगा? 45. फिर यहाँ पर कैसे साइन है? प्लस. सो इट विल बी 12 और प्लस 10. सो नाउ यू ऐड दम 23. ओके, 23 इंटू, यहाँ पर बाहर निकालेंगे इंटू ब्रैकेट के अंदर, कितना बचा देखो, 5 + 2 = 7, 4, 5, 6, 67. 23 × 67 कितना आएगा आपका? इट विल कम 1541 एंड दिस विल बी योर आंसर. सो इन दिस वे आपने जो भी प्रॉपर्टीज सीखी हैं, अब आपको उनको क्या करना है? इम्प्लीमेंट करना है. यू हैव टू इम्प्लीमेंट दैम. ओके, सी दैट नाउ क्वेश्चन नंबर बी पार्ट. बी वन इज सेम एज, जैसे मैंने ए पार्ट करा है वैसा ही बिल्कुल बी पार्ट है. तो यू विल डू बी पार्ट योर सेल्फ. आप बी पार्ट को अपने आप से करेंगे. ओके, नाउ कम टू द सी पार्ट. नाउ सी दैट बेटा, वट एवर द प्रॉपर्टीज वी हैव लर्न, हम उनको दोनों साइड से यूज कर सकते हैं. ये क्या है देखो, कैसे दिखाई दे रहा है ये, जैसे है ना, a इंटू बी और माइनस a इंटू सी. क्या होती है हमारी, कौन सी प्रॉपर्टी होती है? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर सब्ट्रैक्शन. तो a इंटू बी माइनस सी. अब आप यहाँ देखो, a दोनों मतलब एक जैसे नंबर होंगे, तो सेम कौन सा है इसमें? 1, 2, 4, 5 है ना. इसका मतलब a की वैल्यू कितनी है बेटा? 1, 2, 4, 5 है. b की प्लेस पे क्या आपका? 65 है ना. b की प्लेस पे क्या होगा? 65 है ना, b की जगह पे पहले ब्रैकेट में. और c की जगह पे कितना है? 51 है. तो c विल बी 51. अब इसको यहाँ पुट कर लो, है ना, क्योंकि ये तो इधर इसके जैसा दे रखा है. अब आप यहाँ से पुट करो इसको, तो ये कितना आएगा? a, a मीन्स कितना है? 1, 2, 4, 5. ब्रैकेट के अंदर क्या रहेगा? b, b कितना है? 65 माइनस 51. ठीक है, तो 1, 2, 4, 5, 65 में से 51 गए, तो 5 माइनस 1, 4,
और 6 - 5 1। अब इनको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, व्हेन यू विल मल्टीप्लाई देम यू विल गेट 1 7 4 3 0 एंड दिस विल बी योर आंसर। इसको मैं फिर से आपको एक बार एक्सप्लेन कर रही हूँ बेटा, ये a इंटू बी और माइनस a इंटू सी को हम ऐसे यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं, इन प्रॉपर्टीज़ को हम दोनों साइड से यूज़ कर सकते हैं। अब की बार इसने हमको इधर की साइड से दे दिया, जो कॉमन नंबर है जो एक है, a मीन्स जो एक जैसा नंबर है वो कौन सा है, 1 2 4 5 है दोनों जगह, इसका मतलब a की प्लेस पे क्या होगा 1 2 4 5 होगा। अब इंटू b यानी पहले के साथ में किसका मान, b की वैल्यू कितनी है, इसका मतलब 65 है, और c की जगह पे कितना है 51 है, तो इज इक्वल टू कहता हूँ a इंटू b माइनस c होता है, तो a की जगह पे कितना हो गया आपका, a मीन्स 1 2 4 5, b मीन्स बेटा 65 माइनस c मीन्स 51, सब्ट्रैक्शन करा तो कितना है 14, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा 1 7 4 3 0, दिस विल बी योर आंसर। सो यू विल प्रैक्टिस दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन योर सेल्फ, जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको ये क्वेश्चन नहीं बनेंगे। ओके, नाउ कम टू द डी पार्ट, है ना, डी पार्ट, एंड व्हाट इज दैट, डी पार्ट है आपका 823 × 1004। ऐसा क्वेश्चन तो हमने अब भी करा है, कितना है 823 × इसको 1004 है ना, तो आपके इसको लगे 1000 और प्लस 4, बस अब इसको वैसे ही करना है जैसे हमने करा था, कितना हो जाएगा 823 × 1000 और प्लस 823 × 4, क्योंकि जो हमारा फॉर्मूला था वो क्या था, यहाँ पर क्या है a है ना, a इंटू बी प्लस सी इज इक्वल टू क्या होगा a इंटू बी और प्लस a इंटू सी, आपको वो वैल्यू हमेशा, देखो a की जगह पे क्या है आपका 823 है, b की जगह पे क्या है आपका 1000 है, c की जगह पे कितना है 4 है, ठीक है, तो अब हमने वही करा a इंटू बी, a मीन्स 823 इंटू बी की जगह पे कितना बताया आपको मैंने 1000, तो 1000 आ गया, प्लस a 823 है, ठीक है, इंटू सी की जगह पे कितना आपका 4 है, तो ये अब आप इसको सिंपलीफाई कर लो, ये हो जाएगा 823 1230 हो गए, ठीक है, और प्लस 823 × 4 कर लो, ठीक है, 823 × 4 करेंगे आप तो क्या आएगा 3292, अब इनको ऐड कर लो तो ये आपका ऐड हो क्या आएगा 8262 और 92 एंड दिस विल बी योर आंसर। ठीक है, अब देखो लास्ट वन इज ई पार्ट, ई पार्ट में क्या है देखो 5142 × 25 × 4, इसमें आप सिंपली मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे, यू विल नॉट मल्टीप्लाई सिंपली, ओके, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे बेटा, आप ऐसे नंबर का सिलेक्शन करेंगे जिनसे आपको यूनिट प्लेस पर क्या मिले, जीरो मिले, उनको साथ में ले लेंगे, जैसे 5 2 10 इसको नहीं लेंगे आप, आपको पता है कि 25 और 4 का मल्टीप्लाई कितना होता है 100 होता है, तो इसको आप 100 कर लो और इंटू 5142, तो आपको ऐसे दो नंबर को साथ लेना है जिसके मल्टीप्लिकेशन में आपको क्या मिले, या तो 10 मिले या 100 मिले या 1000 मिले या उनसे ज़्यादा मिले, उनको साथ में लेके फिर बाकी मल्टीप्लिकेशन हमारा बहुत ईजी हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे 5142 और किससे मल्टीप्लाई 100 से, तो उसके आगे दो जीरो लगा लेंगे, बहुत सिंपली तो हमें ऐसे एडजस्टमेंट करके इनको मल्टीप्लाई करना है बाय एडजस्टिंग देम। ओके, सो इन दिस वे एक्सरसाइज 2.3 हैज फिनिश्ड, सो यू विल कंप्लीट दिस एक्सरसाइज योर सेल्फ। ओके, नाउ फ्यू 2 or 3 क्वेश्चन रिमेन फ्रॉम द प्रीवियस एक्सरसाइज ऑल्सो, सो वी आर गोइंग टू डिस्कस देम ऑल्सो हियर एट द लास्ट। सी दैट इन क्वेश्चन नंबर 6, 7 and 8 फ्रॉम 2.2। ओके, इन दिस क्वेश्चन ही इज सेइंग दैट लाइट राइट अ 2-digit इवन नंबर, राइट 2-digit इवन नंबर, आप खुद से लिख लीजिए 2-digit इवन नंबर, एनी नंबर यू कैन सेलेक्ट, सपोज आई हैव सेलेक्टेड 22 और 28। ओके, नाउ ही इज सेइंग दैट एड देम
ऐड करो इनको 22 और प्लस 28, हाउ मच इट विल बी 8 प्लस 2 10 कैरी 1, 2 प्लस 2 4 और 1 5, कितना आया 50। तो 50 कैसा नंबर है बेटा, 50 इज अ इवन नंबर। सो ही इज आस्किंग दैट इफ़ यू विल ऐड टू डिजिट इवन नंबर देन व्हाट देयर सम विल कम, वेदर इट विल बी इवन और ऑड। तो क्या होगा, ये इवन होगा, ठीक है। अब नाउ सी दैट क्वेश्चन नंबर 7, राइट अ थ्री डिजिट ऑड नंबर्स। ओके, थ्री डिजिट ऑड नंबर ले लो कोई सा भी, सपोज 103 लिया और 105 लिया, ठीक है। ऐड देम, ऐड करो कह रहा है, ऐड करो, 5 प्लस 3 कितना हो गया 8, 0 और 1 प्लस 1 2। तो ये क्या होगा, ये सम आया जो इनका, वो ही इज़ आस्किंग दैट कि इनका जो सम होगा वो इवन होगा कि ऑड होगा। तो हमारा तो इवन आया है, तो दिस विल बी इवन। ओके, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 8, लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम दैट एक्सरसाइज, फाइंड द सम ऑफ अ टू डिजिट इवन नंबर। ओके, टू डिजिट इवन नंबर कितना है आपका, टू डिजिट इवन नंबर कितना है, कोई सा भी ले लो, 14 सपोज आई हैव सेलेक्टेड, एंड थ्री डिजिट इवन नंबर। ओके, थ्री डिजिट इवन नंबर ले लो कितना है, थ्री डिजिट इवन नंबर, सपोज आई एम टेकिंग इवन, आई हैव तो थ्री डिजिट 106 आई एम टेकिंग। ओके, अब इनका सम चेक करो, वेदर देयर सम इज इवन और ऑड, 6 प्लस 4 10 कैरी 1, 1 प्लस 1 2 120। तो ये कैसा आया, इवन आया कि ऑड आया, सो दिस विल ऑल्सो बी इवन। ओके, सो इन दिस वे योर 2.2 एंड 2.3 हैज फिनिश्ड, सो डू द रिमेनिंग क्वेश्चंस ऑल्सो। वी विल मीट अगेन इन द नेक्स्ट क्लास विद द एक्सरसाइज 2.4। टिल दैट हैव अ गुड डे टू ऑल ऑफ यू।